तो आज भटिंडा फॉल में मेरा साथ ऐसा हो जाएगा मैंने कभी सोचा नहीं। तो राम राम दोस्तों, मेरा नाम सुमित यादव है और मैं धनबाद का रहने वाला हूँ। ये मेरा 90 डेज चैलेंज का डे 11 है। तो आज हम भटिंडा वाटरफॉल घूमने जा रहे हैं। चलिए हम भटिंडा का आपका व्यू दिखाते हैं। हो जा जरा मतलबी, दुनिया की सुनता है क्यों, खुद की भी सुन ले कभी। मतलबी हो जा जरा मतलबी, दुनिया की सुनता है क्यों, खुद की भी सुन ले कभी। कुछ